सबसे पहले आप ये आवाज़, ये जो बैड साउंड आपको आ रहा है, दिसंबर 2014 मॉडल का बैक वाला बॉक्स है जिसका साइलेंसर पड़ चुका है और इसके फ्रंट पे कैट होता है, कैटलिटिक कन्वर्टर भी मिस है। इसकी वजह से गाड़ी बहुत ज़्यादा परफॉर्म कर रही है। दूसरा साउंड तो आपने सुना है बहुत ही बैड है। हमारे पास फर्स्ट और सेकंड दो ऑप्शन है। इसमें एक जो है ये ओरिजिनल है, ये पॉपुलर का सबसे अच्छी क्वालिटी का है। सेकंड जो ऑप्शन है ये हमारे पास साउंड मास्टर का साइलेंसर है, ये भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है। नो डाउट 1 ईयर वारंटी है इसकी। साउंड हर चीज़ की इंशाल्लाह जिम्मेदारी है और कस्टमर की डिमांड के मुताबिक उसकी गुंजाइश थोड़ी कम थी तो हम इसमें साउंड मास्टर का साइलेंसर ही इंस्टॉल कर रहे हैं। इसको लगाने के बाद इसका आपको आवाज़ भी सुनाते हैं और इंशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल साउंड लेस हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आपसे गुजारिश है कि लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें। आवाज़ आपके सामने है, माशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल साउंड हो चुकी है। मेरे पास चाइना का भी तैवान तमाम गाड़ियों के साइलेंसर और कैटलिटिक कन्वर्टर दस्तयाब हैं। आपको किसी भी गाड़ी से रिलेटेड कोई काम हो आप मुझसे रब्ता